ट्रैक्टर। पहला है जॉन डियर। जॉन डियर एक अमेरिकन ट्रैक्टर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। कंपनी की शुरुआत 1983 में हुई थी। इस कंपनी के ट्रैक्टर की कीमत 4,70,000 से 28 लाख के बीच होती है। नंबर 4 है स्कॉट। ये एक इंडियन कंपनी है जिसकी शुरुआत 1960 में हुई थी और ये कंपनी 40 से ज़्यादा देशों में अपने ट्रैक्टर बेचती है। इस कंपनी की ट्रैक्टर की कीमत 4 लाख से 12,50,000 के बीच होती है। नंबर 3 है सोनालिका। ये कंपनी भी एक इंडियन कंपनी है। कंपनी की शुरुआत 1969 में हुई थी और ये कंपनी भारत की सबसे पुरानी ट्रैक्टर बनाने वाली कंपनियों में से एक है। नंबर 2 है टैफे ट्रैक्टर। ये कंपनी एक साउथ इंडियन कंपनी है। इस कंपनी का गठन 1960 में हुआ था। ये इतनी बड़ी कंपनी है कि आप इसका अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि इसने ICR जैसी इतनी बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को भी खरीद लिया। और नंबर 1 पर आता है महिंद्रा एंड महिंद्रा 100% इंडियन। इस कंपनी की शुरुआत 1963 में हुई थी। महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी भारत की ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की